हाय दोस्तों, मैं आपका दोस्त सुनील टेक्निकल हेल्प गुरु से। मैं आपके लिए एक और नया वीडियो लेके आया हूँ SMPS का। ये 24 SMPS है और इस SMPS जो प्रॉब्लम आ रही है वो प्रॉब्लम है लोड प्रॉब्लम। मतलब ये लोड नहीं ले पा रहा है। जो डेस्कटॉप में वैसे अगर ऑन करेंगे तो ऑन हो रहा है, मगर डेस्कटॉप मदरबोर्ड में कनेक्ट करेंगे तो डिस्प्ले नहीं दे रहा। उसके लिए आइए अपन क्या करते हैं देखें। ये देखिए SMPS है, इसको खोल दिया है और आप देख रहे होंगे ये प्राइमरी सेक्शन है, सेकेंडरी सेक्शन है इसका, सॉरी। ये प्राइमरी सेक्शन बोलते हैं इसको और इसको सेकेंडरी सेक्शन बोलते हैं। इस कॉइल से इधर के सेकेंडरी, ये प्राइमरी सेक्शन होता है। तो आप देख रहे होंगे सेकेंडरी सेक्शन में इसमें जो आप देख रहे होंगे कैपेसिटर जो है, ये सब लीकेज हो गए। इन लीकेजों की वजह से इसमें लोड का प्रॉब्लम आ रहा है। तो और ये बार बार रिस्टार्ट हो रहा है। तो उस कंडीशन में क्या करना है, आइए अपन देखते हैं। सबसे पहले इसको ओपन कर लेंगे PCB को। ये देखिए मैंने कैपेसिटर निकाला है। इसकी वैल्यू आप देख रहे होंगे 2200 mF और 16 वोल्ट है। ऐसे इसमें और भी कैपेसिटर लगे हैं जो ये कैपेसिटर चेंज करेंगे और इसकी लोड जो रिस्टार्ट और लोड की प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो जाएगी। तो आप दोस्तों जो भी कैपेसिटर जिस जगह पे जिस वैल्यू का हो, आपको उसी वैल्यू के कैपेसिटर आपको लगाने हैं, नहीं तो वो SMPS में प्रॉब्लम आ जाएगी। ये देखिए मेरे पास नए कैपेसिटर हैं और मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ अपने पुराने वीडियो में कि आप कोई भी पार्ट रिपेयर करें उसमें आप ना ही कंपोनेंट लगाएं। तो देखिए इसको लगाते हैं। दोस्तों ये जो है सेकंड कैपेसिटर जो मैंने निकाला है वह है 2200 mF 10 वोल्ट। देखिए ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। मेरे पास न्यू, मैं हर एक पार्ट को न्यू ही रिप्लेसमेंट करता हूँ। ये देखिए ये 2210 वोल्ट है, मैं इसको चेंज कर रहा हूँ। ऐसे जितने भी दोस्तों मैं आपको पहले भी बताया है कि ये लोड के लिए जो मेरे पास SMPS आई है वो लोड प्रॉब्लम है और ये रिस्टार्ट हो रही है। उनकी वजह यही है, जो इनके जो कैपेसिटर हैं वो लीकेज हो गए हैं, लोड नहीं ले पा रहे हैं। ये देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये भी दोस्तों देखिए 2210 वोल्ट कैपेसिटर है। तो इसकी जगह पे भी मैं एक न्यू कैपेसिटर ही यूज कर रहा हूँ। ये देखिए ये तीसरा कैपेसिटर लगा रहा हूँ। और दोस्तों लगाते समय माइनस प्लग बिल्कुल ध्यान दें
ये आपसे गलत ना लग जाए, नहीं तो कैपेसिटर फट जाता है। ये तीसरा कैपेसिटर है, तो चौथा कैपेसिटर है, ये आप देख रहे होंगे। ये भी देखिए 10 वोल्ट कैपेसिटर है 2200 mF का। इसकी जगह पे हम नया यूज कर रहे हैं। ये 2210 है, न्यू कैपेसिटर है दोस्तों, इसको चेंज कर रहे हैं। देखिए दोस्तों, मैंने जो पूरे कैपेसिटर चेंज कर दिए हैं, और आपके सामने एक आप सोच रहे होंगे कि ये कैपेसिटर क्यों फूल है, किस वजह, क्या प्रॉब्लम एसएमपीएस में आई, इस वजह से ये कैपेसिटर इसमें लीकेज हो गए हैं। तो उसका मुख्य कारण जो बता दूं दोस्तों, उसका मुख्य कारण है ये फ़ैन। इसकी फ़ैन की वजह से ये कैपेसिटर लीकेज हुए हैं। क्यों, उसका कारण मैं आपको बता रहा हूँ। ये देखिए, ये जो फ़ैन है, देखिए आप कितना टाइट मूविंग हो रहा है, ये बिल्कुल नहीं घूम रहा। देखिए मैं पावर दूंगा आपके सामने, ये देखिए मैंने पावर दे दिया है, और पावर देखिए ये एसएमपी ऑन हो गया, मगर ये फ़ैन नहीं घूम रहा है। तो उस कारण से इसमें कैपेसिटर लीकेज हो गए हैं। अगर ये फ़ैन घूमता, इनकी हीटिंग बाहर आती, तो ये बिल्कुल भी प्रॉब्लम ये नहीं आती। तो सबसे पहले दोस्तों, अगर ये कैपेसिटर आप चेंज करें लीकेज वाले, तो लीकेज कैपेसिटर चेंज करने के बाद आप फ़ैन को ज़रूर ही ओके करें या चेंज करें। नहीं ख़राब हो गया तो चेंज करें। अगर टाइट अगर ये मूविंग हो रही है तो उसमें ऑयलिंग करें। खराब करेंगे। ये देखिए फ़ैन मैंने यहाँ से इसके स्क्रू बाहर से ओपन कर लिए हैं, इसको फ़ैन कर लिए, इसको ऑयलिंग करेंगे। ऑयलिंग करने के बाद ये फ़ैन बर्निंग निशान आए। देखिए इसको खोलने का तरीका ये है, इसको आप स्टिकर को निकालेंगे, स्टिकर निकालेंगे, इसका जो कैप लगा होता है, कैप इसको निकालेंगे। ये कैप निकाला, कैप निकालने के बाद आप कोई सा भी ऑयल यूज कर सकते हो, या जॉरिक भी यूज़ कर सकते हो। हम ऑयल यूज करते हैं, ज़्यादा नहीं डालना, दो बूंद डालना है। उसके बाद टाइट हो जाए तो उसको लॉक खोल लो। इसका अगर नहीं वैसे हो रहा है रिजल्ट, तो इसका आप लॉक भी ओपन कर सकते हैं। ठीक है, इसमें सी लॉक होता है। ये देखिए सी लॉक, उसको हम निकाल दिया है। ये देखिए किधर डस्टिंग हो रही है। अब निकालने के बाद इसको फिक्स कर देंगे, क्लीन कर लेंगे ब्रश से इसको। ये देखिए स्मूथ घूमने लगा है। तो डाल देंगे, इसका कैप जरूर लगाया है आपका ना। घुमा कर दिखा देते हैं। ये देखिए दोस्तों, बढ़िया वर्किंग फ़ैन, देखिए बढ़िया वर्किंग में आ गया है। दोस्तों मेरे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताएं आपको कैसा लगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू दोस्तों।